नमस्कार दोस्तों, आज हम इस पैनल इंस्टॉलेशन करने के लिए आए हैं। पहले पैनल इंस्टॉलेशन हो रखे थे तो बंदर ने वायर कट कर दिया है और हम इसकी अब वायर चेंज करेंगे। तो पहले आपको पुरानी वायर दिखा देता हूँ इसमें कैसे लगी हुई हैं। पैनल जो हैं विक्रम सोलर के हैं पैनल, और विक्रम की पैनल है हमारे पास में 325 वाट। तो अभी जो डीलर ने जिसने कनेक्शन कर रखे थे उसने इस तरीके से कनेक्शन कर रखे हैं, आप देख भी सकते हो। मतलब तार वगैरह अच्छी तरह उसने टाइट वगैरह नहीं किए। जो टेप लगा रखी है वो इस तरीके से लगा रखी है। टेप भी अच्छी तरह नहीं लगी हुई, इसमें टेप भी उतरी हुई है। और साथ में जैसे इसने तार नीचे डाल रखे तो उस बंदर ने कट कर दिए तार। ये तो यहाँ से कट कर रखा है, यहाँ से कट कर रखा है। ये सारी वायर ऐसे ही कट कर रखी है इन्होंने। एक यहाँ से कट कर रखी है, एक ही वायर भी कट कर रखी है। तो अब हम इसकी टोटल वायर चेंज करेंगे पैनल की। और ऐसे इसी साइड में ऐसे भी कट यहाँ से कट कर रखी। तो इसमें लगी हुई है 4 mm की वायर, हम इस पे लगाएंगे 6 mm की वायर। तो हम सारी वायर वगैरह चेंज करके फिर कैसे चेंज होती है मैं आपको दिखाता हूँ इसमें वीडियो में। हमने ये कनेक्शन अभी कर दिए हैं अच्छी तरह टाई वगैरह लगा के। ये तो हो गए 1 किलोवाट पैनल, और साइड में और पैनल है उनके भी। तो भाई सभी डीलर और जो इंजीनियर हैं अपने भाई, उनसे निवेदन है भाई ये जो तारों की सेटिंग वगैरह को अच्छे से किया करो, जॉइंट बढ़िया बनाया करो ताकि बार बार दिक्कत ना आए।